दोस्तों, आज मैं आपको सेंट्रोजिंग का टेपिट की सेटिंग के बारे में बताऊंगा। टेपिट की सेटिंग कैसे बनाते हैं। तो जो हमारा पहला राउंड रहता है, टाइमिंग पे रहता है, उनपे ये दोनों वाल मिलते हैं। ऊपर के इनलेट के ये दोनों वाल मिल जाएंगे, ये दो हो जाएंगे और इसका ये की हो जाएगा आउटलेट का फर्स्ट वाला, और ये तीसरा नंबर का हो जाएगा एग्जॉस्ट का ये दोनों और ये दोनों एक स्टेप में ये होगा, और दूसरी स्टेप में हम घुमाएंगे, उसमें ये दोनों और ये दोनों हो जाएंगे। दूसरे स्टेप में ये हो जाएंगे और ये दोनों हो जाएंगे, ठीक है। और पहले स्टेप में ये और ये हो जाएंगे, ये दोनों हो जाएंगे। इस प्रकार से हमें सेंट्रोजिंग का टेपिट सेट करना होता है।